हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कारपेंटर टिप्स में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे बेड के हाइड्रोलिक लगा सकते हैं, कैसे उसकी फिटिंग लगा सकते हैं, कितने इंची पे लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, मैं आज आपको बताने वाला हूं। आप वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे बेड की लंबाई चौड़ाई जो है वो 6x6 की है। और 6x6 में किस तरह से लगाएं, देखिए दोस्तों, ये हमारा बेड है और मैं आपको बताता हूँ कि बेड के लिफ्टर कैसे लगता है, बेड लिफ्टर कैसे हाइड्रोलिक लगती है। तो दोस्तों वो देखिए हम लोगों ने लगा रखी है, ये इस तरीके की है हमारी फिटिंग। आपकी जैसे भी आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना, अगर आपकी ऐसी है तो ईजिली तरीके से है, नहीं तो फिटिंग कई तरह की आती है। तो दोस्तों आपको पीछे से जो छोड़ना है, पीछे से आपको करीब करीब आपको 4-5 इंची छोड़ना है, पीछे से 5 इंची और साइड से यहाँ से आपको 4 इंची छोड़ना है। मैं आपको सही से बता देता हूँ, यहाँ से आपको छोड़ना है 4 इंची और पीछे से आपको 5 इंची ले लेना है। यहाँ से आप 4 इंची छोड़ के और पीछे से 5 इंची छोड़ के ये आपका स्क्रू करीब करीब 17 इंची पाएगा। 17 इंची पाने के बाद आप यहाँ पे स्क्रू से करके यहाँ पे आप स्क्रू लगा दीजिए और बाकी इसको फ्रेम को सीधा देख के बाकी के स्क्रू आप ये लगा देना है। ठीक है दोस्तों, इतना से प्रोसेस है, ज़्यादा प्रोसेस नहीं है, बस इतना ही करना है। इसके बाद आप दोनों तरफ से लगा लीजिए। लगाने के बाद इसके ऊपर ये जो आप देख रहे हैं टॉप रख लीजिए, एक इंसान को अंदर डाल दीजिए और फिर ये 1-2 स्क्रू, सिर्फ 1-2 स्क्रू यहाँ का और यहाँ का और एक बीच में 3 स्क्रू मार देगा दोनों साइड। फिर इसको ओपन कर लीजिए, खोल लीजिए। खोलने के बाद फिर बाकी के स्क्रू भर दीजिए और इसमें दोस्तों आप बोल्ट लगाना चाहें तो बोल्ट लगा लीजिए। बोल्ट से ज़्यादा मजबूती रहती है, अच्छा रहता है, तो आप बोल्ट लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर हाँ, दूसरी चीज़ मेन बात आती है कि आपके पंप कितने केजी के हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें जो लग रहे हैं वो 150 केजी के पंप लग रहे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको शायद दिख रहा होगा, ये 150 केजी का पंप है। दोनों साइड 150 केजी के पंप लगाए हमने और 150 केजी पे बहुत अच्छा चल रहा है, सॉफ्ट चल रहा है। आपका कितने केजी का है, पंप का भी ध्यान रखिए। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना काफ़ी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए।